representing the optical isomers of tartaric acid by Fischer projection formula, the H and OH which are attached to chiral carbon atom will be arranged horizontally, and other groups or atoms attached to chiral carbon atom will be arranged vertically. In this way, tartaric acid ke optical isomers ko Fischer projection formula se dikhane ke liye jo chiral carbon atom se H aur OH lage unko hum क्षैतिज रूप में दिखाएंगे, इस तरीके से हॉरिजॉन्टली दिखाएंगे, और जो समूह परमाणु लगे उनको हम वर्टिकली दिखाएंगे इस प्रकार से. दिस इज कार्बन नंबर 1, 2, 3 एंड 4. नाउ कार्बन नंबर 2 इज ए चिरल कार्बन आइटम एंड कार्बन नंबर 3 इज आल्सो ए चिरल कार्बन आइटम. हेयर एच एंड ओ एच एट कार्बन नंबर चिरल कार्बन आइटम नंबर 2 एंड 3 आर अरेंज हॉरिजॉन्टली in such a way that H is at the both the chiral carbon atom, H is at the left hand side and OH at chiral carbon atom number 2, H is at the left hand side and OH is at the right hand side, and in chiral at chiral carbon atom 3 also the H is at the left hand side and OH is at the right hand side. Now we show the rotation of plane of polarized light from H to OH. Therefore, the direction of rotation will be from H to OH, and here the direction of rotation from H to OH. This is optical isomer first of tartaric acid. Now we are seeing here that one upper half of the tartaric acid is rotating the plane of polarized light towards right or in one direction. The lower half of the plane of polarized light is being rotated by optical isomer first in opposite direction. Therefore, there will be no rotation to the plane of polarized light, and therefore this optical isomer of tartaric acid will become optically inactive. Therefore, it is meso or DL tartaric acid and R plus minus tartaric acid. Therefore, it is meso or DL R plus minus tartaric acid. Fischer projection formula tartaric acid ke first optical isomer ko Fischer projection formula mein dikhane ke liye carbon number 2 chiral hai, carbon number 3 chiral hai. Carbon number 2 par humne H aur OH ko horizontally acyclization kiya hai, H लेफ्ट हैंड साइड में, OH राइट हैंड साइड में. कार्बन नंबर 3 पर भी हमने H और OH को इस तरीके से हॉरिजॉन्टली अरेंज किया है कि कार्बन नंबर H जो है वो लेफ्ट साइड में और OH राइट साइड में. अब हम पोलराइज लाइट के प्लेन का रोटेशन H से OH की तरफ दिखा रहे हैं, तो ये किधर घुमा रहा है? ये घुमा रहा है राइट साइड में, यानी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में. तो ये घुमा रहा है लेफ्ट साइड में, यानी एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में. अतः एक polarized upper half जो है, upper half of the molecule जो है is rotating the plane of polarized light towards right or in clockwise direction, while lower half of the molecule is rotating the plane of polarized light in anti-clockwise direction or in the left hand side. Therefore, the plane of polarized light is not being rotated by this first optical isomer, क्योंकि upper half of the molecule polarized light के plane को right में यानी clockwise direction में rotate कर रहा है, और लोअर हाफ ऑफ द मॉलिक्यूल उसको लेफ्ट डायरेक्शन में यानी एंटी क्लॉकवाइज में रोटेशन कर रहा है. तो इस तरीके से पोलराइज लाइट के प्लेन का रोटेशन हो ही नहीं रहा. देयरफॉर द फर्स्ट ऑप्टिकल आइसोमर इज मीजो आर डीएल आर प्लस टार्टेरिक एसिड व्हिच इज ऑप्टिकली इनएक्टिव. अतः ये फर्स्ट ऑप्टिकल आइसोमर जो है वो मीजो या डीएल या प्लस माइनस टार्टेरिक एसिड है, जो कि ऑप्टिकली इनएक्टिव है. नाउ व्हाट विल वी डू, वी विल change the configuration at carbon number 2, and the configuration or other carbon or chiral carbon atom will remain as such. That is, OH will be taken to left hand side and H will be taken to right hand side in this way, and that we will get the optical isomer second of tartaric acid. We will get second optical isomer of tartaric acid in this way. This is second optical isomer of tartaric acid. We are only changing the configuration at carbon number 2. We are taking OH
actual carbon atom number 2 left hand side and we are taking hydrogen atom at carbon number 2 in right hand side. Ab hum is optical isomer tartaric acid ke first optical isomer mein sirf carbon number 2 par sirf configuration change kar rahe hain, yani OH jo ke right hand side mein usko hum left side mein le ja rahe hain aur jo H left hand side mein usko hum right hand side mein, baaki chiral carbon atom par hum configuration change nahi kar rahe. So we get this optical second optical isomer of tartaric acid. Hame tartaric acid ka ye second optical isomer mil raha hai. Now we know that the rotation of planar polarized light from H to OH, therefore rotation will be in this way. Therefore, rotation of planar polarized light by optical isomer of second optical isomer of tartaric acid is anti-clockwise direction. Therefore, it is L R minus tartaric acid. क्योंकि यहां पर हम रोटेशन प्लेन पोलराइज लाइट का एस से ओएच की तरफ दिखाते हैं और ये पूरा मॉलिक्यूल पोलराइज लाइट के प्लेन को एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन यानी घड़ी की सुइयों की विपरीत दिशा में घुमा रहा है, यानी लेफ्ट साइड में घुमा रहा है. तो ये एल या माइनस टार्टेरिक एसिड होगा. ये सेकेंड ऑप्टिकल आइसोमर टार्टेरिक एसिड का लीवो रोटेटरी या एल या माइनस टार्टेरिक एसिड होगा. Now what we do, we don't change the configuration in first at carbon number 2. The configuration in first at carbon number 2 is not being changed. Now we are changing the configuration at carbon number 3. What we take OH in the left hand side and H at the right hand side in first optical isomer. Ab hum kya kar rahe hain first optical isomer mein? कार्बन नंबर 2 पे तो कॉन्फ़िगरेशन चेंज नहीं कर रहे, लेकिन कार्बन नंबर 3 पे कॉन्फ़िगरेशन चेंज कर रहे हैं. OH को इधर ले जा रहे हैं और H को इधर ले जा रहे हैं. देन वी गेट थर्ड ऑप्टिकल आइसोमर ऑफ टार्टेरिक एसिड. हमें टार्टेरिक एसिड का तीसरा ऑप्टिकल आइसोमर मिलता है. कॉन्फ़िगरेशन इज सेम एज फर्स्ट इन कार्बन नंबर 2 एंड द कॉन्फ़िगरेशन इज ओनली चेंज एट कार्बन नंबर 3. देयरफॉर OH is coming at left hand side and H is coming at right hand side. This is optical isomer third. Now again rotation from H to OH and from H to OH. Now this third optical isomer is rotating the planar polarized light in clockwise direction. It is rotating the planar polarized light in clockwise direction, that is in right hand side. Therefore third optical isomer is D or plus optical isomer or D or plus tartaric acid. जब हमने 2 पर चेंज नहीं करी कॉन्फ़िगरेशन फर्स्ट में, सेकंड पे चेंज करी यानी OH को इधर ले आए और H को इधर ले आए, तो अब हमें ये थर्ड ऑप्टिकल आइसोमर मिला टार्टेरिक एसिड का. इसमें अगर हम रोटेशन S से OH की तरफ दिखा दें तो फिर ये मॉलिक्यूल जो है थर्ड मॉलिक्यूल जो है वो प्लेनर पोलराइज राइट को क्लॉकवाइज डायरेक्शन में घुमा रहा है या राइट में घुमा रहा है. अतः ये डेक्स्ट्रो रोटेटरी यानी डी या प्लस ऑप्टिकल आइसोमर होगा टार्टेरिक एसिड का और ये कहलाएगा डी आर प्लस टार्टेरिक एसिड आर प्लस टार्टेरिक एसिड. नाउ व्हाट वी डू, वी चेंज द कॉन्फ़िगरेशन एट बोथ चिरल कार्बन आइटम 2 एंड चिरल कार्बन आइटम 3. We take the OH group at both the chiral carbon atom in the left hand side and H in the right hand side. Agar hum dono chiral carbon atom par configuration change kar dein, OH ko left hand side mein le aaye aur H ko right hand side mein le aaye, then we will get another optical isomer of tartaric acid which will be fourth and that will be. To hame ek tartaric acid ka dusra optical isomer ek milega jo ki 4 नंबर का होगा और इस तरीके से होगा. दिस इज फोर्थ. नाउ इफ वी आर शोइंग द रोटेशन ऑफ प्लेनर पोलराइज्ड लाइट दिस वे, हाफ ऑफ द मॉलिक्यूल इज रोटेटिंग द प्लेनर पोलराइज्ड लाइट टुवर्ड्स एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन व्हाइल लोअर हाफ ऑफ द मॉलिक्यूल इज रोटेटिंग द प्लेनर पोलराइज्ड लाइट इन अपोजिट डायरेक्शन. अगेन देयर विल बी नो रोटेशन टू द प्लेनर
polarized light. Therefore, this force will also be optically inactive. Therefore, it will also be DL or plus minus tartaric acid. यहां पर भी हमने क्या किया, हमने फर्स्ट में कार्बन नंबर 2 और 3 दोनों पर ही कॉन्फिगरेशन चेंज कर दी, यानी यहां के जो OH राइट में थे उनको लेफ्ट में ले लिया, जो लेफ्ट में थे उनको राइट में ले लिया, तो हमें एक फोर्थ ऑप्टिकल आइसोमर मिल गया टार्टरिक एसिड का। अब इसमें हम देखते हैं कि हाफ ऑफ द मॉलिक्यूल अगर प्लेन ऑफ पोलराइज्ड लाइट को एक डायरेक्शन में घुमा रहा है तो दूसरा उसके अपोजिट डायरेक्शन में घुमा रहा है, जब दूसरा इसको अपोजिट डायरेक्शन में घुमा रहा है तो यहां पोलराइज लाइट के प्लेन का रोटेशन हो ही नहीं रहा, तो फिर ये ऑप्टिकली इनएक्टिव है। जब ये ऑप्टिकली इनएक्टिव है तो फिर ये डीएल या प्लस माइनस टार्टरिक एसिड यानी मीजो टार्टरिक एसिड है, ये मीजो टार्टरिक एसिड है। अब फर्स्ट भी मीजो है और फोर्थ भी मीजो, तो उनमें से एक ही मीजो लिया जाएगा, दो तो नहीं लिए जा सकते, अतः वी विल काउंट ओनली वन ऑफ द टू मीजो टार्टरिक एसिड, देयरफॉर वी विल गेट ओनली वन मीजो टार्टरिक एसिड। देयरफॉर ऑप्टिक टार्टरिक एसिड विल हैव थ्री ऑप्टिकल आइसोमर, वन डी ऑप्टिकल टार्टरिक एसिड आर प्लस टार्टरिक एसिड, सेकंड एल टार्टरिक एसिड आर माइनस टार्टरिक, एंड द थर्ड वन मीजो आर डीएल टार्टरिक एसिड आर प्लस माइनस टार्टरिक एसिड। इस तरीके से टार्टरिक एसिड के सिर्फ तीन ही ऑप्टिकल आइसोमर होंगे, एक तो डी या प्लस टार्टरिक एसिड या एल माइनस टार्टरिक एसिड या डी डीएल या प्लस माइनस टार्टरिक एसिड, तो तीन ही टार्टरिक एसिड के ऑप्टिकल आइसोमर्स होंगे। नाउ सी हियर, दिस फर्स्ट एंड सेकेंड एंड थर्ड ऑप्टिकल आइसोमर ऑफ टार्टरिक एसिड आर मिरर इमेजेस ऑफ ईच अदर, आर मिरर इमेजेस ऑफ ईच अदर, दे आर मिरर इमेजेस ऑफ ईच अदर, देयरफॉर फर्स्ट सेकेंड आर इनेंशियोमर्स, इनेंशियोमर्स ऑफ ईच अदर, बट सी हियर फर्स्ट एंड सेकेंड इज नॉट द मिरर इमेज ऑफ ईच अदर, देयरफॉर फर्स्ट एंड सेकेंड आर डायस्टीरियोमर्स इन द सेम वे, फर्स्ट एंड थर्ड इज ऑल्सो नॉट मिरर इमेज ऑफ ईच अदर, फर्स्ट और थर्ड भी एक दूसरे के मिरर इमेज नहीं है, देयरफॉर फर्स्ट एंड थर्ड इज ऑल्सो डायस्टीरियोमर्स, इसलिए फर्स्ट और थर्ड भी डायस्टीरियोमर्स हैं। अब सेकंड और थर्ड तो एक दूसरे के मिरर इमेज हैं, इसलिए ये क्या कहलाएंगे, इनेंशियोमर्स कहलाएंगे, लेकिन फर्स्ट और सेकंड एक दूसरे के मिरर इमेज नहीं है, इसलिए डायस्टीरियोमर्स हैं। इसी तरीके से फर्स्ट और थर्ड भी एक दूसरे के मिरर इमेज नहीं है, इसलिए यह भी डायस्टीरियोमर्स हैं। वो ऑप्टिकल आइसोमर, दो ऑप्टिकल आइसोमर्स विच आर मिरर इमेजेस ऑफ ईच अदर, दे आर कॉल्ड एज इनेंशियोमर्स आर एंटीमर्स, एंड दो ऑप्टिकल आइसोमर्स विच आर नॉट मिरर इमेजेस ऑफ ईच अदर, दे आर कॉल्ड एज डायस्टीरियोमर्स। वो ऑप्टिकल आइसोमर जो एक दूसरे के मिरर इमेज होते हैं उनको हम इनेंशियोमर्स या एंटीमर्स कहते हैं, और वो जो नहीं होते उनको हम डायस्टीरियोमर्स कहते हैं। देयरफॉर फर्स्ट एंड सेकंड आर इनेंशियोमर्स एंड सेकंड एंड थर्ड आर इनेंशियोमर्स एंड फर्स्ट एंड सेकंड एंड फर्स्ट एंड थर्ड आर डायस्टीरियोमर्स, इसलिए सेकंड और थर्ड इनेंशियोमर्स हैं, बिकॉज दे आर मिरर इमेजेस ऑफ ईच अदर, एंड फर्स्ट एंड सेकंड एंड फर्स्ट एंड थर्ड आर डायस्टीरियोमर्स बिकॉज दे आर नॉट मिरर इमेजेस ऑफ ईच अदर। तो फर्स्ट सेकंड और थर्ड इनेंशियोमर हैं क्योंकि एक दूसरे के मिरर इमेजेस हैं, और फर्स्ट और सेकंड और फर्स्ट और थर्ड जो है वो डायस्टीरियोमर्स हैं क्योंकि एक दूसरे के मिरर इमेज नहीं है। नाउ इन दिस वे यू हैव टू आइडेंटिफाई ऑप्टिकल आइसोमर्स विल बी गिवन, द कॉन्फिगरेशनल फार्मूली ऑफ ऑप्टिकल आइसोमर्स विल बी प्रोवाइडेड टू यू, एंड यू हैव टू आइडेंटिफाई विच इज इनेंशियोमर एंड विच इज डायस्टीरियोमर्स। नोट इट अगेन, इन एग्जामिनेशन यू विल बी गिवन द फिशर प्रोजेक्शन फार्मूली शोइंग कॉन्फिगरेशन एट डिफरेंट chiral carbon atoms, you have to identify which two stereo isomers are mirror images of each other, which two optical isomers are not mirror images of each other, which two optical isomers are enantiomers of each other, which two optical isomers are not enantiomers of each other, but they are diastereomers. अब आपको क्या दिया जाएगा एग्जामिनेशन में,
कुछ फिशर प्रोजेक्शन फार्मूले दिए जाएंगे, कुछ जो के कॉन्फ़िगरेशनल फार्मूले दिए जाएंगे, उसमें आपको पहचानना पड़ेगा कि कौन एक दूसरे के इनेंशियोमर्स हैं और कौन एक दूसरे के डायस्टीरियोमर्स हैं, यानी कौन एक दूसरे के मिरर इमेजेस हैं और कौन एक दूसरे के मिरर इमेजेस नहीं है. कंसिडर द फॉलोइंग कंपाउंड्स. दीज आर द कंपाउंड्स. विच ऑफ द फॉलोइंग स्टेटमेंट इज नॉट करेक्ट? नाउ सी हियर, ए फर्स्ट एंड सेकेंड आर इनेंशियोमर्स. सी हियर, फर्स्ट एंड सेकेंड आर इनेंशियोमर्स बिकॉज दे आर मिरर इमेजेस ऑफ ईच अदर, देयरफॉर स्टेटमेंट फर्स्ट इज करेक्ट. थर्ड इज मीजोफॉर्म बिकॉज सेम ग्रुप्स आर आइटम्स आर एट द सेम साइड ऑफ फ्लैट साइक्लोपेंटेन रिंग, देयरफॉर इट इज सेम ग्रुप्स आर आइटम्स आर एट द सेम साइड, देयरफॉर इट इज मीजो. नाउ सी पार्ट सी, फर्स्ट एंड थर्ड आर डायस्टीरियोमर्स. फर्स्ट इज दिस एंड थर्ड हैज ऑल द मिथाइल ग्रुप एट अपर साइड ऑफ द साइक्लोपेंटेन रिंग, देयरफॉर फर्स्ट एंड थर्ड आर डायस्टीरियोमर्स. नाउ फर्स्ट एंड सेकेंड, सी हियर, दे आर इनेंशियोमर, दे आर नॉट आइसोमर्स, दे आर नॉट डायस्टीरियोमर, देयरफॉर योर आंसर विल बी डी, इट इज नॉट करेक्ट. फर्स्ट एंड सेकेंड आर नॉट डायस्टीरियोमर्स बट दे आर इनेंशियोमर्स ऑफ ईच अदर. इस प्रश्न में हमें यह देखना है कि कौन सा स्टेटमेंट सही नहीं है. तो देखो, फर्स्ट और सेकेंड इनेंशियोमर्स हैं क्योंकि वो एक दूसरे के मिरर इमेजेस हैं. थर्ड भी मीजोफॉर्म है क्योंकि सेम ग्रुप या आइटम साइक्लोपेंटेन फ्लैट साइक्लोपेंटेन रिंग के ऊपर हैं और सेम ग्रुप आइटम नीचे आता है, ये मीजोफॉर्म हुआ. इसी तरीके से फर्स्ट और थर्ड डायस्टीरियोमर्स हैं, फर्स्ट और थर्ड भी एक दूसरे के डायस्टीरियोमर्स हैं क्योंकि एक दूसरे के मिरर इमेजेस नहीं है. लेकिन फर्स्ट और सेकेंड एक दूसरे के डायस्टीरियोमर्स नहीं है क्योंकि ये एक दूसरे के मिरर इमेज है, अतः इसका आंसर होगा डी. नाउ वी विल नो समथिंग मोर अबाउट मीजो टार्टेरिक एसिड. अब हम मीजो टार्टेरिक एसिड के बारे में कुछ और जानेंगे. मीजो टार्टेरिक एसिड, और प्लस माइनस और डीएल टार्टेरिक एसिड, दिस इज बॉन्ड लाइन फिशर प्रोजेक्शन फार्मूला ऑफ टार्टेरिक एसिड. This is carbon number 1, this is chiral carbon item 2, and this is chiral carbon item 3, this is 4. Now rotation of plane of polarized light by upper half of the molecule is in anti-clockwise direction and by lower half of the molecule is in anti-clockwise direction. It is also having a plane of symmetry. Now here the rotation to the plane of polarized light caused by the upper half of the molecule in one direction is being compensated by the rotation caused by the lower half of the molecule in opposite direction. Therefore there is no rotation of plane of polarized light by this meso or DL tartaric acid. Therefore meso or DL tartaric acid is optically inactive. Since this compensation is taking place within the molecule, therefore meso tartaric acid is optically inactive. Inactive because of internal compensation. अब मीजो टार्टेरिक एसिड का यह फिशर प्रोजेक्शन फार्मूला है जो बॉन्ड लाइन फार्मूले के फॉर्म में लिखा गया है. यह कार्बन नंबर 1, 2, 3 एंड 4.
अब हम ये देख रहे हैं कि मीजो टार्टरिक एसिड में अपर हाफ ऑफ द मॉलिक्यूल अगर पोलराइज लाइट के प्लेन को एक डायरेक्शन में घुमाता है तो लोअर हाफ ऑफ द मॉलिक्यूल उसको अपोजिट साइड में घुमाकर बराबर कर देता है, और इस तरीके से पोलराइज लाइट के प्लेन का रोटेशन होता ही नहीं, और इसलिए मीजो टार्टरिक एसिड ऑप्टिकली इनएक्टिव हो जाता है, क्योंकि ये कंपनसेशन मॉलिक्यूल के अंदर ही हो रहा है। अतः मीजो टार्टरिक एसिड ऑप्टिकली इनएक्टिव है इंटरनल कंपनसेशन के कारण। नाउ विल ऑब्जर्व वन क्वेश्चन। अब हम यहां पे एक क्वेश्चन देखेंगे। क्वेश्चन इट इज आस्क्ड इन कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन, इसको कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन में पूछा गया था। मीजो टार्टरिक एसिड इज ऑप्टिकली इनएक्टिव because of a plane of symmetry number b two chiral or asymmetric carbon atoms C, internal, external compensation number D, because it is asymmetric. मीजो टार्टरिक एसिड इज ऑप्टिकली इनएक्टिव बिकॉज ऑफ प्लेन ऑफ सिमेट्री। यस इट हैज ए प्लेन ऑफ सिमेट्री बिकॉज ऑफ टू चिरल कार्बन आइटम और एसिमेट्रिक कार्बन आइटम। इफ देर आर टू चिरल कार्बन आइटम एंड एसिमेट्रिक कार्बन आइटम देन द कंपाउंड शुड बी ऑप्टिकली एक्टिव, इट शुड नॉट बी ऑप्टिकली इनएक्टिव बिकॉज ऑफ एक्सटर्नल कंपनसेशन। बट इन मीजो टार्टरिक एसिड एक्सटर्नल कंपनसेशन इज नॉट टेकिंग प्लेस, इट इज इंटरनल कंपनसेशन। Therefore, B should not be the answer. C should not be the answer. And it is asymmetric. It is not symmetric. It is symmetric because it is having a plane of symmetry. So the optically active the substances which have plane of symmetry they are not optically active. अब मीजो टार्टरिक एसिड ऑप्टिकली इनएक्टिव है किसकी वजह से? इसके अंदर प्लेन ऑफ सिमेट्री है इस वजह से, या टू चिरल कार्बन आइटम है इस वजह से, या एक्सटर्नल कंपनसेशन से, या एसिमेट्रिक है, किसकी वजह से ये ऑप्टिकली इनएक्टिव है? तो बी तो हो नहीं सकता। बी इसलिए नहीं हो सकता कि वो कंपाउंड ऑप्टिकली एक्टिव होता है जिसके अंदर चिरल कार्बन आइटम होते हैं, और सी इसलिए नहीं हो सकता कि मीजो टार्टरिक एसिड तो ऑप्टिकली इनएक्टिव है इंटरनल कंपनसेशन कारण, एक्सटर्नल नहीं है, और डी हो नहीं सकता। क्यों? क्योंकि जो ऑप्टिकली एक्टिव कंपाउंड होता है वो सिमेट्रिक होता है, ऑप्टिकली इनएक्टिव कंपाउंड एसिमेट्रिक नहीं होता। तो बस यही बचता है कि इसके अंदर प्लेन ऑफ सिमेट्री है इसलिए ये ऑप्टिकली इनएक्टिव है। तो आवर आंसर विल बी ए, हमारा आंसर ए होगा। कंपैरिजन between capital D, small d and capital L, small l. Capital D, small d और कैपिटल एल और स्मॉल एल में तुलना। कैपिटल डी कैपिटल एल आर इज रिलेटेड टू
capital D and capital L are related to configuration of organic compound they have no relation with optical activity of organic compound. In the same way, small d and small l are related to optical activity of organic compound. They have no relation between they have no relation to configuration of organic compound. Now, capital D and capital L are related to configuration of an organic compound. They have no relation with optical activity of organic compound. In the same way, small d and small l are related to the optical activity of organic compound. They have no relation with the configuration of organic compound. Though an organic compound having capital D configuration may be dextrorotatory, that is rotating the plane of polarized light towards right or in clockwise direction, that is it may be D optical isomer or plus optical isomer. In the same way, organic compound having capital L configuration may be levorotatory, that is rotating the plane of polarized light towards right, left or in anti-clockwise direction. And it may be small l or minus optical isomer. But it is not the case always, because organic compound having capital D configuration may be levorotatory, that is they may rotate the plane of polarized light towards left or in anti-clockwise direction, that is they may be L optical isomer or minus optical isomer. The example for that this type of compound is D fructose. Capital D or capital L ka sambandh carbonic yogic ki configuration se hai. इसका कोई संबंध कार्बनिक यौगिक की प्रकाश सक्रियता या ऑप्टिकल एक्टिविटी से नहीं है. इसी प्रकार स्मॉल डी और स्मॉल एल का संबंध कार्बनिक यौगिक का स्मॉल डी और स्मॉल एल का संबंध कार्बनिक यौगिक की प्रकाश सक्रियता यानी ऑप्टिकल एक्टिविटी से है. इसका कोई संबंध कार्बनिक यौगिक की कॉन्फ़िगरेशन से नहीं है.
ज्यादातर जो कैपिटल डी जिन कार्बनिक यौगिक की कैपिटल डी कॉन्फ़िगरेशन होती है वो डेक्स्ट्रोरोटरी होते हैं, यानी पोलराइज लाइट प्लेन पोलराइज लाइट को प्लेन को वो राइट साइड में घुमाते हैं या एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में घुमाते हैं, यानी वो स्मॉल डी ऑप्टिकल आइसोमर या प्लस ऑप्टिकल आइसोमर होते हैं। इसी तरीके से वो कार्बनिक यौगिक जिनके अंदर कैपिटल एल कॉन्फ़िगरेशन होती है वो ज्यादातर लीवोरोटेटरी होते हैं, यानी पोलराइज लाइट के प्लेन को एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में घुमाते हैं, यानी बाई ओर घुमाते हैं, यानी वो प्लस ऑप्टिकल आइसोमर होते हैं या स्मॉल एल ऑप्टिकल सॉरी यानी वो माइनस ऑप्टिकल आइसोमर होते हैं या स्मॉल एल ऑप्टिकल आइसोमर होते हैं। लेकिन हमेशा ऐसा नहीं होता, कोई अगर कोई ऑर्गेनिक कंपाउंड ऐसे भी हैं जिनकी कैपिटल डी कॉन्फ़िगरेशन होते हुए भी वो लीवोरोटेटरी हैं, यानी पोलराइज लाइट के प्लेन को लेफ्ट में घुमा रहे हैं या एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में घुमा रहे हैं, अर्थात वो माइनस ऑप्टिकल आइसोमर है या स्मॉल एल ऑप्टिकल आइसोमर। इसकी सबसे अच्छी उदाहरण है डी फ्रक्टोज। द फार्मूला ऑफ डी फ्रक्टोज इज सी एच टू ओ एच सी डबल बॉन्ड ओ सी एच ओ एच सी एच ओ एच सी एच ओ एच एंड सी एच टू ओ एच। सिंस दिस फ्रक्टोज हैज बीन ड्राइव्ड फ्रॉम डी ग्लिसरल्डिहाइड यूनिट ड्राइव्ड फ्रॉम डी ग्लिसरल्डिहाइड यूनिट देयरफॉर दिस फ्रक्टोज हैज डी कॉन्फ़िगरेशन देयरफॉर इट इज डी फ्रक्टोज डी फ्रक्टोज। नाउ फॉर डी फ्रक्टोज द वैल्यू ऑफ स्पेसिफिक रोटेशन इज अल्फा लैम्डा टी फॉर डी फ्रक्टोज अल्फा लैम्डा टी फॉर डी फ्रक्टोज दैट इज स्पेसिफिक रोटेशन। इज माइनस 92 डिग्री इट मीन्स डी फ्रक्टोज हैविंग डी कॉन्फ़िगरेशन इज लीवोरोटेटरी बिकॉज इट्स स्पेसिफिक रोटेशन इज माइनस दैट इज इट इज रोटेटिंग द प्लेन ऑफ पोलराइज राइट टुवर्ड्स लेफ्ट और इन एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन। अतः डी फ्रक्टोज में डी कॉन्फ़िगरेशन होते हुए भी क्योंकि स्पेसिफिक रोटेशन की वैल्यू माइनस 92 डिग्री है और इसका मतलब यह हुआ कि वो लीवोरोटेटरी है, जब लीवोरोटेटरी है तो वो पोलराइज लाइट के प्लेन को एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में घुमा रहा है। अतः डी फ्रक्टोज में डी कॉन्फ़िगरेशन देयरफॉर डी फ्रक्टोज हैविंग डी कॉन्फ़िगरेशन स्टिल इट इज लीवोरोटेटरी इट इज माइनस ऑप्टिकल आइसोमर और इट इज स्मॉल एल ऑप्टिकल आइसोमर। अतः डी फ्रक्टोज में कैपिटल डी कॉन्फ़िगरेशन होते हुए भी वो लीवोरोटेटरी है यानी माइनस ऑप्टिकल आइसोमर है यानी स्मॉल एल ऑप्टिकल आइसोमर है। नाउ ए क्वेश्चन हेयर विच ऑफ द फॉलोइंग इज करेक्ट फॉर डी फ्रक्टोज प्रश्न डी फ्रक्टोज के लिए निम्नलिखित में क्या सही है। ए कैपिटल डी स्मॉल डी बी कैपिटल एल स्मॉल एल सी कैपिटल डी स्मॉल एल डी स्मॉल डी
small d capital L. Since d fructose having capital D configuration is levorotatory, therefore option C is correct. क्योंकि डी फ्रक्टोज में डी कॉन्फ़िगरेशन होते हुए भी वो लीवो रोटेटरी है, अतः डी फ्रक्टोज के लिए ऑप्शन सी जो है वो सही है. देयरफॉर द आंसर ऑफ दिस क्वेश्चन इज सी, अतः इस प्रश्न का आंसर सी होगा.